तुम्हारे मरने के 1 घंटे बाद लोग खाना खाने लगेंगे, 1 दिन बाद दोस्त जाने लगेंगे, 1 हफ्ते बाद कोई और तुम्हारी जगह काम करेगा, 1 महीने बाद तुम्हारी चीजें बिकने लगेंगी और 1 साल बाद तुम कंप्लीटली बुला दिए जाओगे। और तुम सारी जिंदगी ये सोच के गुजार देते हो खान के लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। किसी को तुम्हारी जात से कोई सरोकार नहीं है खान। यहाँ पे हर कोई अपनी जंग लड़ रहा है, अपनी स्ट्रगल में मसरूफ है। अपना सोचो, खुद से मोहब्बत करो, खुद से प्यार करो।